तो गाइस ये अपना आइस क्यूब मशीन। मैं आया था इधर मिलिट्री एरिया में। मिलिट्री एरिया में एक आइस क्यूब मशीन ख़राब था, तो हमारे सैनिक भाई ने मुझे फ़ोन किया था। बोले हमारा मशीन ख़राब है, तो इधर आया, चालू किया। कंप्रेसर नहीं ऑन हो रहा था। उसके पहले मैं टर्मिनल चेक किया उसका, सही आ रहा है क्या नहीं, सब चेक किया, ओके है कंप्रेसर। लास्ट में गया मैं कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर, तो कॉन्ट्रैक्टर को सप्लाई नहीं जा रहा है। तो अभी वो पीसीबी से कमांड जा रहा है कि नहीं, वो सब मुझे चेक करना है। जी चालू तो किया वो मशीन। अभी इसके अंदर वो सब पानी भी नहीं, सब अच्छी तरह ले रहा है कि नहीं, आ रहा है पानी भी नहीं ले रहा है, सब ओके है। तो इस ये ट्रे के अंदर आइस बनता है एक्चुअली, आपको मैं लास्ट में दिखाऊंगा। पहले वो ड्रेन पहले ड्रेन कर रहा है मशीन, अभी चालू किया हुआ। अभी देखना है मुझे, अभी डिस्प्ले पे वॉशिंग चालू है। अभी वॉशिंग के बाद अपना दूसरा एक सिंबल आ जाएगा, वाटर इन करके। जैसे ही मशीन ऑन करते हैं, इसके अंदर का पहले पानी निकाल देता है, वॉशिंग मोड पे जाता है। उसके बाद वाटर इन पे जाएगा, मतलब फ्रेश वाटर अंदर लेगा। ओके, अभी वाटर इन करके आ गया, मतलब अभी वाटर ले रहा है, अभी पानी ले रहा है वो। फ्रीजिंग चालू हो गया, मतलब अभी अपना कंप्रेसर का कमांड जा रहा है, मतलब यहाँ से पीसीबी तो दिखा रहा है कि कंप्रेसर चालू हो गया करके, लेकिन यहाँ तो इधर देखने गए तो कंप्रेसर हमारा ऑन ही नहीं है। इसमें वो OLP वगैरह लगाया हुआ है। अगर प्रेशर भी, गैस प्रेशर भी कम हुआ रहेगा तो भी इसका कंप्रेसर चालू नहीं होएगा। तो वो भी देखा मैं, प्रेशर भी सब ठीक है। तो मेरे को जाना है इधर, कॉन्ट्रैक्टर को सप्लाई जा रहा है कि नहीं, वो चेक करके आपको वापस में बताऊँगा। एक्चुअली पीसीबी मैंने ऑन करके देख, मतलब मशीन ऑन करके देखा, यहाँ से कमांड तो जा रहा है पीसीबी को, एक्चुअली फ्रीज़र और कॉन्ट्रैक्टर भी ऑन हुआ है, लेकिन अपना कंप्रेसर ऑन नहीं हुआ। इसका मतलब इसके अंदर जो कॉन्टैक्ट रहते हैं ना, इसका प्रॉब्लम है, कॉन्ट्रैक्टर का प्रॉब्लम। कॉइल तो ओके चल रही है, लेकिन जो फेस कनेक्ट होना चाहिए ना, इसमें शायद कार्बन आया रहेगा, इसके वजह से अपना कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है कंप्रेसर का। ओके, तो मैं अभी इसको खोलूँगा, इसको साफ़ करूँगा, वापस चेक करूँगा कि ये चल रहा है क्या नहीं बराबर से। चलो, अभी टाइम के ऊपर कंप्रेसर चिल नहीं हुआ है, टाइम के ऊपर उसको फटाप ले लिया। इसका मतलब पीसीबी ने छोड़ दिया, इधर एरर देना चालू कर दिया है, नो वॉइस करके। वाटर लीक वाटर लीक का एरर आ रहा है इसके ऊपर, इसका मतलब वो भी प्रॉब्लम है। चलो ओके, काम करता हूँ। यहाँ पे थोड़ा बहुत अंधेरा था, तो अभी मैंने इधर का लाइट ढूंढ लिया, चालू कर दिया, अभी थोड़ा उजाला हो गया। तो अभी मेरे को प्रॉब्लम मिल गया है। तो कॉन्ट्रैक्टर इधर, ये कॉन्ट्रैक्टर, ये जो लाइन है वो डेड है पूरा, ये जो लाइन है वो डेड है। तो मैं अभी, ये खाली है, तो मैं इधर डालने वाला हूँ। तो यहाँ पे अगर डाल दिया तो अपना कंप्रेसर ऑन हो जाएगा और मशीन भी ऑन हो जाएगी। मतलब ये था अपना प्रॉब्लम। चलो ठीक है, अभी तो मैं पुश करता हूँ, काम करके आइस बना के आपको दिखाता। ये देखो, अभी मैंने चेंज मार दिया है, यहाँ पे डाल दिया। यहाँ ये पूरा देखो जला हुआ है एक कनेक्टर, ठीक है। तो मैं, दूसरा एक ऑप्शन है इसके अंदर, तो मैंने वो कर दिया है, ठीक है। अभी अपन मशीन चालू कर देंगे, चेक करेंगे, आइस भी चेक करेंगे। चलो वही प्रोसेस चालू होगा। अभी ऑफिस वॉशिंग मोड पे गया है,
वॉशिंग मोड के बाद ये जाएगा इनलेट, पानी अंदर लेगा और फिर कंप्रेसर अपना ऑन हो जाएगा। चलो वाटर इन हो गया, अभी कंप्रेसर भी ऑन होना चाहिए अपना। ओके, हो गया अपना कंप्रेसर ऑन। आपको इसका आइस बना के आपको दिखा दूंगा। इस तरीके से अपना आइस बनता है। ऊपर से पानी गिर जाता है और इसके अंदर आइस जमा होता है। अभी फ़िलहाल आइस प्रोसेस चालू हुआ है। अभी यहाँ पे दिखा रहे हैं डिस्प्ले पे आइस ब्लॉक टेम्परेचर। आइस ब्लॉक टेम्परेचर मतलब ये आइस का टेम्परेचर है अपना, जो आइस भी बनता है ना ब्लॉक, उसका टेम्परेचर है। और कंडेंसर टेम्परेचर जो दिखा रहा है 45°C, ये कंडेंसर टेम्परेचर है। इस कंडेंसर को भी सेंसर लगा हुआ है इसमें। और कुछ टाइम अपने को रुकना पड़ेगा। -4 आया भी, उसके बाद आइस गिरने वाला है। चलो तब तक मिलिट्री वालों का किचन दिखाता है, कैसा खाना बनता है यहाँ। ये वॉश एरिया है इनका, डिश वॉशर। मना कर दे इसलिए वापस आ गया मैं वीडियो करने के लिए मना कर दिया, वापस आया।